Assalamu alaikum everyone. I hope everyone is doing well. So today's video is going to be very interesting for all the baby moms out there because I'm going to share what's inside my diaper caddy. So this diaper caddy was given to me by my cousin as a gift और अब हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या है. So let's dig in. First of all, we have diapers, then we have a changing mat. उसके बाद I have this skin refresher from Mustela, then I have baby powder from Nexton. Then I have these baby wipes which I make myself. मैंने इनके ऊपर एक वीडियो भी बनाई हुई है, so you guys can go and check that out. This is a rattle toy that my older daughter made for my younger daughter और ये एक teether है which I got from AliExpress. It is very nice. Then I have this mustard oil जिसको मैंने एक spray bottle में डाला हुआ है and I use it every time I change my baby's diaper in the diaper area. Then I have this sateen soft के paper towel का बड़ा रोल जो कि किसी भी मिसहैप के लिए यूज़ हो सकता है. सूडो क्रीम इज़ अ मस्ट हैव फॉर एवरी मॉम बिकॉज इट इज़ एन एंटीसेप्टिक क्रीम और बच्चे बहुत ज़्यादा चोटें लगवाते रहते हैं, सो घर में ये होना बहुत ज़रूरी है. देन आई कीप दीज टू फेस टावल्स, बर्ब क्लोथ्स वगैरह जो भी आप इनको कह लें. एंड देन अ सेट ऑफ 2 पोनी टेल्स बिकॉज कभी भी बाल बंद करने पड़ सकते हैं, बच्चे बाल बहुत खींचते हैं और माई डॉटर इज़ इन द एज जिसमें वो आजकल बाल खींच रही है. सो ये वाली मेजर पॉकेट्स तो हो गई. अब हम चलते हैं बाकी साइड पॉकेट्स की तरफ. उनमें भी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या रखा हुआ है. In this pocket I've kept some empty polythene bags for diaper disposal. Then I've kept my medicines also in the diaper caddy so that they are easily accessible. उसके बाद these are vitamin D drops जो my baby's doctor has recommended them for my daughter. और ये है बेबी लोशन. इसकी छोटी बॉटल मैंने रखी हुई है डायपर कैडी में सो दैट जहाँ पर भी जल्दी से ज़रूरत हो तो आप उसको क्विकली एक्सेस कर सकें. अगली पॉकेट में आ जाते हैं जी. देन आई हैव दिस नेल फाइल बिकॉज मैं बच्चों के नेल्स काटने से बहुत डरती हूँ और क्योंकि नेल कटर होने के बावजूद आई प्रेफर कि मैं उसके नेल्स फाइल करूँ. दिस इज़ मच ईजी एंड सेफ फॉर मी बिकॉज बच्चों की उंगलियाँ बहुत छोटी होती हैं एंड इट कैन always be very risky to cut their nails when they are moving their hands. Then थोड़ी सी essentials like cotton buds and safety pins जो कि बच्चों के लिए अक्सर ज़रूरत पड़ती ही है. अगली पॉकेट्स पे आ जाते हैं जी. यहाँ पर हमारे पास है this is a cream from Lancino, lanolin cream, and it is amazing if your baby is on mother feed. Hydrozole cream ये रखी हुई है diaper rash के लिए in case it is required. These are nasal drops for my daughter and also recommended by her doctor again. देन आई हैव माई मल्टी वाइटामिन्स जो कि मुझे डेली लेनी होती हैं, सो वो भी मैंने डायपर कैडी में ही रखी हैं ताकि मुझे हर वक्त याद रहे कि मैंने लेनी है और मेरे लिए एक्सेस भी बहुत आसान हो. देन आ जाता है जी ये वाला सेक्शन जहाँ पर मैंने मेडिसिन के लिए ड्रॉपर्स और इंजेक्शंस रखे हुए हैं. इनसे बच्चों को मेडिसिन देना बहुत ही आसान हो जाता है. और देन आई हैव दिस लेंस किट जिसमें एक सेक्शन में मैंने रखा हुआ है सन ब्लॉक और दूसरे सेक्शन में मैंने रखा हुआ है बेबी मॉइस्चराइज़र. सो ये क्विक एक्सेस के लिए लेंस किट में मैंने डाल के डायपर कैडी में ही डाल दिया. इसके अलावा ज़ाहिर है बच्चों के लिए टॉयज़ होना तो बहुत ही ज़रूरी है हैंडी, क्योंकि आपने बच्चे का डायपर चेंज करना है तो हाथ में कुछ ना कुछ पकड़ाना पड़ेगा. तो दिस इज़ अ टॉय दैट आई कीप इन माई डायपर कैडी सो दैट माई डॉटर कैन प्ले विद इट वाइल आई एम चेंजिंग द डायपर. समटाइम्स इट इज़ सक्सेसफुल एंड समटाइम्स इट इज़ नॉट. आखिरी पॉकेट रह गई है, उसके अंदर मैंने रखा हुआ है मॉस्पिल यानी मस्कीटो रिपेलेंट जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, स्पेशली अगर आपने बच्चों को वॉक वगैरह पर लेकर जाना है और ग्रीन एरिया में आप रहते हैं तो मस्कीटो रिपेलेंट आजकल बहुत ज़रूरी है. So this is all from my diaper caddies video. I hope you guys enjoyed the video and आप लोगों को इससे कुछ ना कुछ अच्छे आइडियाज़ मिले होंगे. अगर आप लोगों के पास भी कोई अच्छे आइडियाज़ हैं जो चीज़ें आप डायपर कैडी में ऐड कर सकते हैं तो मुझे ज़रूर बताइएगा. If you're watching this video on Instagram, don't forget to save it for later, and if you're watching it on YouTube, then don't forget to subscribe to the channel. Thank you so much for watching. Khuda Hafiz.